Hello, children. Good morning. Today I am going to teach you moral science subject, chapter number 7. So let's continue. No matter how big or small it is, if you do something wrong, you must admit it. This means you will try not to repeat the mistake, चाहे वह कितना भी बड़ा या छोटा हो। यदि आप कुछ गलत करते हैं तो आप इसे स्वीकार करना होगा। क्या करना होगा? उसको स्वीकार करना होगा। इसका मतलब है कि आप गलती को दोहराने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। When he showed what had happened, but the moment Johan admitted his fault, he was pleased by his honesty. He was no longer angry, but when Joseph told Ellie, the teacher got very angry with the whole class कि टूटे हुए खिड़की के शीशों को देखकर शिक्षक गुस्से हो जाते हैं। जब उसने देखा कि क्या हुआ था, लेकिन जैसे ही जॉन ने अपनी गलती स्वीकार की, वह ईमानदारी से प्रसन्न हुए। कि जैसे ही जॉन ने अपनी गलती को स्वीकार किया तो वो अपनी ईमानदारी से क्या होते हैं? प्रसन्न होते हैं। वह गुस्सा नहीं थे। लेकिन जब यूसुफ ने झूठ बोला तो शिक्षक पूरी कक्षा के बहुत नाराज हो गए थे। लेकिन जॉन जब भी उसने अपनी गलती को स्वीकारा था तभी शिक्षक थे वो क्या है कि शिक्षक थे गुस्से में नहीं थे। लेकिन जॉन ने अपनी गलती को, यूसुफ ने अपनी झूठ बोलने की शिक्षक की पूरी कक्षा में क्या किया है, वो नाराज थे। When we make one mistake and suffer, we learn a lesson in life. जब हम एक गलती करते हैं और पीड़ित होते हैं, if we admit the mistake before elder, they love us for our honestly. तो हम जीवन में एक सबक सीखते हैं। अगर हम बड़ों के सामने गलती स्वीकार करते हैं, तो वो हमें वी फील हैप्पी ऑल्सो, नो फियर और शैम रिमेन्स एनी मोर इन आवर हार्ट। कि जब हम बड़ों के सामने गलती स्वीकार करते हैं तो वे हमें हमारे लिए प्यार करते हैं। ईमानदारी हमें भी खुशी होती है। ईमानदारी से हमें भी क्या होती है? खुशी होती है। दिल में अब कोई आंसू या शर्म नहीं रह जाती है। दिल में कोई आंसू या शर्म नहीं रह जाती है। No matter how big or small it is, if you do something wrong, you must admit it. This means you will try not to repeat the mistake. Take the
instance of the broken wine pen. The teacher was angry when he saw that had happened, but the moment Johann admitted his fault, he was pleased by his honesty. He was no longer angry, but when Joseph told a lie, the teacher got very angry with the whole class. When we make one mistake and suffer, we learn a lesson in life. If we admit the mistake before elders, they love us for our honesty. We feel happy, also no fear or shame remains anymore in our heart. The wise ones learn will from their one mistake as well as from the mistake of others. It is only natural to go wrong, so it is nothing to feel ashamed about. भी आपको इसमें दिया है कि वाइस मैन होते हैं, जो बुद्धिमान लोग होते हैं, वो अपनी गलतियों से और दूसरों की गलतियों से भी अच्छी तरह सीखते हैं। अपनी गलतियों और दूसरों की गलतियों को अच्छी तरह से सीखते हैं। गलती होना स्वाभाविक है। क्या गलती होना है, वो मिस्टेक होती है, वो स्वाभाविक है। इसीलिए इसमें लज्जित होने की कोई बात नहीं है कि गलती होना वो स्वाभाविक है, लेकिन इसमें गलती होने की कोई बात नहीं है। कि द वाइज वन लर्न विल फ्रॉम देयर वन मिस्टेक एज विल एज फ्रॉम द मिस्टेक्स ऑफ अदर. It is only natural to go wrong, so it is nothing to feel ashamed about. बुद्धिमान लोग अपनी गलतियों से और दूसरों की गलतियों से भी अच्छी तरह सीखते हैं। गलत होना स्वाभाविक है। गलत होना स्वाभाविक है। इसीलिए इसमें लज्जित होने की फील होने की यानी लज्जित होने की कोई बात नहीं है। सो इट इज नथिंग टू फील ashamed about. Say you are sorry. Say you are sorry. Tell yourself you will never do it again. Walk on with your head held high. Head held high. Say you are sorry. Tell yourself you will never do it again. Walk on there with your head held high. कि इसमें आपको दिया है शे यू आर सॉरी, कहो आपको खेद है। टेल योर सेल्फ यू विल नेवर डू इट अगेन, अपने आर्य के कहे कि आप इसे फिर कभी नहीं करेंगे। अपने आप से यू योर सेल्फ, टेल मी अपने आप से कहे, योर सेल्फ यानी अपने आप से, यू विल नियर डू इट अगेन अपने आप से कहे कि आप इसे फिर कभी नहीं करेंगे। वॉक ऑन विथ योर हेड हेल्ड हाई, सिर ऊंचा करने चले, सिर ऊंचा करके चले। योर हेड हेल्ड हाई, सिर ऊंचा करके चले। के कहो आपको खेद है। टेल यू योर सेल्फ यू विल नेवर डू इट अगेन,
अपने आप से कहे कि आप इसे फिर कभी नहीं करेंगे। वॉक ऑन विथ योर हेल्ड हेल्ड हाई, के सिर ऊंचा करके चले। अभी आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन दिए हैं आपको। क्वेश्चन नंबर 1, आंसर द फॉलोइंग। 1 नंबर में दिया है, इज देयर एनी वन इन दिस वर्ल्ड हु हैज नॉट डन समथिंग रॉन्ग? क्या इस संसार में कोई ऐसा है जिसने कुछ नहीं किया हो? कि क्या इस संसार में ऐसा कोई है कि जिसने कुछ नहीं किया हो? तो आंसर है, देयर इज नो वन इन दिस वर्ल्ड हु हैज नॉट डन समथिंग रॉन्ग। इस दुनिया में ऐसा कोई नहीं है जिसने कुछ गलत नहीं किया हो, कि रॉन्ग नहीं किया हो। इसमें आपको बताया है क्वेश्चन में कि इस दुनिया में, क्या इस संसार में, दुनिया में ऐसा कोई है जिसने कोई गलती नहीं की है, कोई रॉन्ग गलत नहीं किया हो? तो देयर इज नो वन इन दिस वर्ल्ड हु हैज नॉट डन समथिंग रॉन्ग। कि इस दुनिया में कोई भी ऐसा नहीं है जिसने कुछ गलत नहीं किया हो। 2 नंबर में आपको है, व्हाट डू वी मीन व्हेन वी एडमिट आवर मिस्टेक? जब हम अपनी गलती स्वीकार करते हैं। व्हाट डू वी मीन व्हेन वी एडमिट आवर मिस्टेक? जब हम अपनी गलती स्वीकार करते हैं तो हमारा क्या मतलब होता है? आवर मिस्टेक हमारा क्या मतलब होता है? तो इसमें दिया है आंसर, व्हेन वी मेक वन मिस्टेक एंड सफर वी लर्न ए लेसन इन लाइफ। जब हम एक गलती करते हैं और पीड़ित होते हैं तो हम जीवन में सबक सीखते हैं। सब अपने को जीवन में सबक मिलता है, सीखने को मिलता है कि जब हम एक गलती करते हैं और पीड़ित होते हैं तो हम जीवन में सबक सीखते हैं, सबक होता है, अपना सबक मिलता है अपने को। 3 नंबर, हाउ डू एल्डर्स रिएक्ट व्हेन वी एडमिट आवर mistakes in their presence? How do elders react when we admit our mistake in their presence? कि जब हम उनकी उपस्थिति में, प्रेजेंस यानी उपस्थिति, जब हम उनकी उपस्थिति में अपनी गलतियों को स्वीकार करते हैं तो बड़ों की क्या प्रतिक्रिया होती है? जो एल्डर्स यानी बड़े लोग की क्या प्रतिक्रिया होती है कि जब हम उनकी उपस्थिति में, वो लोग की हाजिरी में अपनी गलतियों को स्वीकार करते हैं तो बड़ों की क्या प्रतिक्रिया होती है? तो इफ वी एडमिट द मिस्टेक before elders, they love us for our honestly. If we admit the mistake before elders, they love us for our honestly. कि इसमें आपको दिया है कि अगर हम बड़ों के सामने अपनी गलतियों को स्वीकार करते हैं तो वो हमें हमारे सम्मान के लिए प्यार करते हैं। लव यानी प्यार करते हैं कि अगर हम बड़ों के सामने अपनी गलतियों को स्वीकार करते हैं तो वो हमें हमारे सम्मान के लिए प्यार करते हैं। हाउ डू elders react when we admit our mistakes in their presence? If we admit we mistake before elders,
they love us for our honestly. Question number 2. Fill in the blanks. Activities दी है. Fill in the blanks by talking suitable words from the lessons. Fill in the blanks by talking suitable words from the lesson. 1 number. There is no one in this world who has not done something wrong. There is no one in this world who has not done something wrong. इस दुनिया में ऐसा कोई नहीं है जिसने कुछ गलती न की हो. कि इस दुनिया में ऐसा कोई नहीं है जिसने कुछ न किया हो. 2 number. Everybody goes wrong sometime or the other. Everybody goes wrong sometime or the other. हर कोई कभी न कभी गलत तो होते हैं. 3 number. Some people learn their lesson well and never make the same mistake again. Some people learn their lessons well and never make the same mistake again. कुछ लोग अपने सबक अच्छी तरह से सीखते हैं और कभी भी वह गलती न करें. कुछ लोग होते हैं वो अपनी गलतियों को अच्छी तरह से सीखते हैं और कभी वह गलती न करे. वो आगे ऐसी कोई गलती न करे. 4 number. When we make one mistake and suffer, we learn a lesson in life. When we make one mistake and suffer, we learn a lesson in life. जब हम एक गलती करते हैं और पीड़ित होते हैं तो हम जीवन में सबक सीखते हैं. सबक होता है, उसका सबक मिलता है अपने को. कि जब हम एक गलती करते हैं, वन मिस्टेक करते हैं और पीड़ित होते हैं तो हम जीवन में सबक होते हैं, अपने सबक मिलता है अपने को. 5 number. If we admit our mistake before elder, they love us for our honesty. If we admit our mistakes before elders, they love us for our honesty. अगर हम बड़ों के सामने अपनी गलतियों को स्वीकार करते हैं तो वो हमें हमारे सम्मान के लिए प्यार करते हैं. जब हम बड़ों के सामने अपनी गलतियों को स्वीकार करते हैं तो वो हमें हमारे सम्मान के लिए प्यार करते हैं. भी राइट रॉन्ग दिया है आपको. बी नंबर में शे वेदर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स एंड राइट और रॉन्ग. जो सही स्टेटमेंट है उसके आगे राइट करना है और गलत है उसके आगे रॉन्ग करना है. 1 नंबर दिया है. देयर इज नो वन इन दिस वर्ल्ड हु हैज नॉट डन समथिंग रॉन्ग. इस दुनिया में कोई भी ऐसा नहीं है जिसने कुछ गलत नहीं किया है. इस दुनिया में ऐसा कोई नहीं है जिसने कोई गलत नहीं किया हो. 2 number. An offense is committed knowingly. A mistake happens by accident. कि एक अपराध जानबूझकर किया जाता है
एक अपराध है वो जानबूझकर किया जाता है, एक गलती दुर्घटना से होती है। एक अपराध है वो जानबूझकर किया जाता है और एक गलती है वो दुर्घटना से होती है। 3 नंबर वो राइट है, ये भी राइट है और ये भी राइट है। 3 नंबर नो मैटर हाउ बिग और स्मॉल इट इज इफ you do something wrong you must not admit। कोई कार्य नहीं पड़ता कि वह कितना बड़ा हो या छोटा, अगर आप खुद भी करते हैं उस तो आपको स्वीकार नहीं करना चाहिए, तो रॉन्ग है वो कि कोई कार्य नहीं होता बड़ा या छोटा। अगर आप कुछ भी करते हैं तो आपको स्वीकार नहीं करना चाहिए, तो रॉन्ग है ये। 4 number if we admit the mistake before elder they hate us for our honestly। if we admit the mistake before elders they hate us for our honestly। यदि हम बड़ों के सामने गलत स्वीकार करते हैं तो वे हमारे ईमानदारी के लिए हमसे नफरत करते हैं, रॉन्ग है वो कि यदि हम बड़ों के सामने गलत स्वीकार करते हैं, अपनी गलती को स्वीकार करते हैं, तो वे हमारे ईमानदारी के लिए हमसे नफरत करते हैं, तो रॉन्ग है, रॉन्ग आएगा उसमें। 5 नंबर इट इज ओनली नेचुरल टू गो रॉन्ग सो इट इज नथिंग टू फील ashamed अबाउट। यदि केवल स्वाभाविक है गलत जानने के लिए दूसरा, तो इसमें शर्मिंदा होने की कोई बात नहीं है। यदि यह केवल स्वाभाविक है गलत जानने के लिए रब, तो उसमें शर्मिंदा होने की कोई बात नहीं है। There is no one in this world who has no done something wrong। यदि इस दुनिया में कोई ऐसा नहीं है जिसने कोई गलती नहीं की है, इन ऑफर इज कमिटेड नोवेलरी ए मिस्टेक हैपन्स बाय एक्सीडेंट। एक अपराध जानबूझकर किया जाता है, एक गलती दुर्घटना में होती है। 3 नो मैटर हाउ बिग और स्मॉल इट इज इफ यू डू समथिंग रॉन्ग यू मोस्ट नॉट एडमिट। कोई फर्क नहीं पड़ता कि वह कितना बड़ा या छोटा है, अगर आप कुछ भी करते हैं तो उसको स्वीकार नहीं करना चाहिए, रॉन्ग है। इफ वी एडमिट द मिस्टेक बिफोर एल्डर दे हेट अस फॉर आवर ऑनेस्टी। यदि हम बड़ों के सामने गलत स्वीकार करते हैं तो वे हमारे ईमानदारी के लिए हमसे नफरत करते हैं, रॉन्ग है। इट इज ओनली नेचुरल टू गो रॉन्ग सो इट इज नथिंग टू फील ashamed अबाउट। यह केवल स्वाभाविक है कि गलत जानने के लिए दूसरा, तो उसमें शर्मिंदा होने की कोई बात नहीं है। समझ गए? ओके, अंडरस्टूड।